तो मुझे ना चने दाल का कचौड़ी खाने का मन हो रहा था, सोचे क्यों ना बना लिया जाए। तो पहले मैं चने दाल को भिगो करके उसे मैं बॉयल कर ली थी, फिर उसे मैं फ्राई कर लेने के बाद इसे मुरमुरा सा मैं इसे पीस ली थी, जो स्टफिंग को हम भरेंगे। फिर इधर मैं खीर भी बना रही थी। तो मुझे चने दाल का कचौड़ी और खीर ये दोनों का कॉम्बिनेशन मतलब मुझे अच्छा लगता है एक साथ खाने में। तो इधर मैं सब्जी में बना रही थी, बॉयल किया हुआ आलू था और ये काला चना था और छोटा छोटा वो सोयाबीन था। फिर इसका मैं सब्जी बना करके इधर तैयार कर रही थी। फिर अब आती है अपनी स्टफिंग भरने की बारी, तो मैं आटा लगा करके रख रही थी। फिर इधर मैं कचौड़ी का शेप में अपनी स्टफिंग भर के तैयार कर ली थी, ना ज़्यादा मोटा रखी थी ना ज़्यादा पतला रखी थी, मतलब एकदम कचौड़ी का शेप में ही रखी थी। फिर इधर हमारा सब्जी में भी उबाल आ गया था। तो अब इसके ऊपर डालेंगे हम कस्तूरी मेथी। मेरे पास धनिया पत्ता नहीं था, ऐसा धनिया पत्ता भी इसके ऊपर चाहिए था, तो मेरे पास धनिया पत्ता नहीं था। तो हमारी सब्जी बन करके हो गई थी तैयार। अब आती है अपनी कचौड़ी फ्राई करने की बारी। तो मैं एक एक करके अपने कचौड़ी को डाल करके फ्राई कर लूँगी। तो मैं इसे एकदम लो फ्लेम में इसे मैं फ्राई कर रही थी, तभी हमारा कचौड़ी अच्छा सा बन के निकलेगा। ये आप लोग देख सकते हैं कि मेरा कचौड़ी मतलब कितना अच्छा बन करके निकला है। तो मैं अपना कचौड़ी की कर ली थी फ्राई, जो मतलब बहुत ही अच्छा फ्राई होकर के निकला था, मुझे तो बहुत ही पसंद आई। अब आती है अपनी प्लेट निकालने की बारी। तो मैं खीर और अपनी सब्जी और अपनी कचौड़ी को निकाल लेती हूँ। तो ये रहा आज का हमारा खाना। तो ये देखिए हमारी कचौड़ी कितनी अच्छी बनी थी।